सो हेलो स्टूडेंट्स, हमारे आज का टॉपिक है कंजर्वेशन लॉस। तो देखिए कंजर्वेशन लॉस क्या होते हैं। तो हमारा जो नेचर है उसमें कुछ फिजिकल क्वांटिटीज़ होती है दैट नेवर चेंजेस, दैट ऑलवेज रिमेन कांस्टेंट एंड दोज क्वांटिटीज़ आर कंजर्व्ड। तो बेसिकली ऐसी चार क्वांटिटीज़ होती हैं जो कि कभी चेंज नहीं होती, हमेशा कंजर्व्ड रहती है। तो उनके बेसिस के ऊपर ही हमारे कंजर्वेशन लॉज बने हुए हैं। तो जैसे सबसे पहले हमारा कंजर्वेशन लॉज है लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। तो लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी क्या कहता है दैट अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, एनर्जी कैन नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड। ठीक है, कि जो एनर्जी है उसको ना तो हम क्रिएट कर सकते हैं ना ही हम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। टोटल एनर्जी ऑफ यूनिवर्स इज कांस्टेंट। तो जो हमारा यूनिवर्स है, जो हमारा ब्रह्मांड है, उसमें जो टोटल एनर्जी है वो कांस्टेंट है। ठीक है, एक फिक्स अमाउंट में है और जितनी है उतनी ही रहेगी, ना तो हम उसको क्रिएट कर सकते हैं ना ही हम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। एंड एनर्जी कैन बी ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म। जो एनर्जी है उसको एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में ट्रांसफर किया जा सकता है या फिर ट्रांसपोर्टेड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस, एक जगह से हम दूसरी जगह उसको भेज सकते हैं। बट टोटल एनर्जी नेवर चेंजेस, लेकिन जो टोटल एनर्जी है वो कभी चेंज नहीं होती। ठीक है, तो देखिए कंजर्वेशन लॉज क्या बोलता है कि जो हमारा यूनिवर्स है, यूनिवर्स में जितनी भी एनर्जी है वो एक फिक्स अमाउंट में है और वो जो एनर्जी है वो चेंज नहीं हो सकती। वो जितनी है उतनी ही रहेगी, ना तो आप उस एनर्जी को कम कर सकते हो ना ही आप उस एनर्जी को ज़्यादा कर सकते हो। ठीक है, एवरीथिंग इन द यूनिवर्स इज एनर्जी एंड एनर्जी इज कॉन्स्टेंट। एनर्जी जो है वो कॉन्स्टेंट है। तो जैसे इसको एग्जाम्पल से समझते हैं, तो जैसे कोई बॉडी हाइट के ऊपर है, यहाँ पर जैसे ये एक यहाँ पर एक कोई ये स्टोन यहाँ पर रखा हुआ है। ठीक है, एक पत्थर है यहाँ पर और ये ग्राउंड है। तो जब ये ऊपर है, किसी हाइट के ऊपर है, तो आपको पता है हाइट के कारण ये इतनी हाइट के ऊपर है, मान लिया ये h हाइट के ऊपर है यहाँ पर। और जब ये इतनी हाइट के ऊपर है तो हाइट के कारण, पोजीशन के कारण इसके अंदर जो एनर्जी होती है वो कौन सी एनर्जी होती है? पोटेंशियल एनर्जी। तो इसके पास कौन सी एनर्जी होगी? पोटेंशियल एनर्जी होगी। ठीक है, इसके पास पोटेंशियल एनर्जी होगी कुछ फिक्स, जैसे P यहाँ पर मान लिया कुछ इसके पास पोटेंशियल एनर्जी है। और जैसे ही आप इसको यहाँ से धक्का दोगे, इसको ड्रॉप करोगे, तो क्या होगा? अब इसके ये जो हाइट से नीचे आना कम होगा। तो अगर पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है mgh। तो अगर हाइट कम होगी तो पोटेंशियल एनर्जी कम होती जाएगी। तो जैसे ही नीचे जाता जाएगा इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कम होती जाएगी। तो पोटेंशियल एनर्जी कम होगी, फिर और नीचे आएगा पोटेंशियल एनर्जी और कम हो जाएगी, और नीचे आएगा पोटेंशियल एनर्जी और कम होगी, और जब भी बिल्कुल ग्राउंड में आ जाएगा तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। ठीक है, तो पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो गई। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब हमारा जो कंजर्वेशन का लॉ है वो वोलेट हो गया कि भाई इसके अंदर कुछ एनर्जी थी, पोटेंशियल एनर्जी थी, और वो पोटेंशियल एनर्जी अब कितनी हो गई? जीरो हो गई, क्योंकि अभी हाइट जीरो हो गई। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला है mgh। तो अगर हाइट जीरो हो गई तो mg इंटू जीरो कितना हो गया? पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो गई? जीरो हो गई। सो एनर्जी इज डिस्ट्रॉयड, हमने एनर्जी को खत्म कर दिया। तो ऐसा नहीं है, यहाँ पर कंजर्वेशन एनर्जी जो है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का वोलेशन नहीं हुआ है। क्योंकि क्या हुआ है यहाँ पर देखिए, जब ये नीचे आ रहा है तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी कंटिन्यूसली डिक्रीज हो रही है, बट जो काइनेटिक एनर्जी है वो इंक्रीज हो रही है। जैसे यहाँ पर इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी है? जब ये हाइट पर होगा, रुका हुआ है, तो काइनेटिक एनर्जी जीरो है। और जैसे ही नीचे गिरना शुरू करेगा इसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि इसकी वेलोसिटी बढ़ेगी और इसकी काइनेटिक एनर्जी कंटिन्यूसली बढ़ती रहेगी। ठीक है, तो उसकी स्पीड बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, और यहाँ पर आके उसकी स्पीड कितनी हो जाएगी? मैक्सिमम हो जाएगी। ठीक है, तो स्पीड मैक्सिमम, वेलोसिटी मैक्सिमम होगी, मतलब काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी? मैक्सिमम। तो यहाँ पर इसकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो मैक्सिमम हो जाएगी। ठीक है, और जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कितनी हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। तो क्या हुआ? जैसे ही ऊपर से नीचे आया इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कन्वर्ट हो गई किसके अंदर? काइनेटिक एनर्जी में। ठीक है, और तो ये पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गई। अब तो क्या हुआ? यहाँ पर कंजर्वेशन का वोलेशन नहीं हुआ कि जो पोटेंशियल एनर्जी है वो एनर्जी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट हुई है, बट डिस्ट्रॉय नहीं हुई है। ठीक है, एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट हुई। अब आप पूछेंगे कि भाई जो काइनेटिक एनर्जी है वो मैक्सिमम हो गई, लेकिन ये नीचे गिर गया, तो यहाँ पर ये रुक जाएगा, रुकने के बाद इसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी। तो काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गई, फिर से एनर्जी जीरो हो गई, एनर्जी खत्म। तो
अब इसमें क्या होगा, जैसे ही यहाँ पर नीचे गिरेगा तो क्या होगा, यहाँ पर साउंड क्रिएट होगा, ठीक है, या थोड़ी बहुत हीट यहाँ पर जनरेट होती है। तो अब ये जो काइनेटिक एनर्जी है ये कन्वर्ट हो जाती है साउंड एनर्जी और हीट एनर्जी के अंदर, और बाद में फिर वो साउंड एनर्जी और हीट एनर्जी और वेरियस फॉर्म में कन्वर्ट होती रहती है। तो एनर्जी जो है हमेशा एक अवस्था से दूसरी अवस्था में कन्वर्ट हो जाएगी, बट कभी डिस्ट्रॉय नहीं होगी, ठीक है। जैसे आपके पास एक बकेट है, उस बकेट के अंदर आपके पास यहाँ पर इस बकेट में आपके पास पानी रखा हुआ है, तो भाई ये मान लिया यहाँ पर हॉट वाटर है, ठीक है, गर्म पानी आपने इस बकेट में रखा हुआ है। तो क्या होगा कि कुछ समय आप इसको ऐसे ही छोड़ दोगे तो क्या होगा इस गर्म पानी के साथ, तो भाई ये ठंडा हो जाएगा, ठीक है। तो गर्म पानी यहाँ पर ठंडा हो गया, इसका मतलब क्या है कि पहले पानी गर्म था मतलब उसके पास कौन सी एनर्जी थी, हीट एनर्जी थी, उसके पास हीट एनर्जी थी। अब क्या हुआ, ये गर्म पानी ठंडा हो गया, मतलब इसकी जो हीट एनर्जी है वो कहाँ गई, ठीक है, इसकी हीट एनर्जी वेस्ट हो गई। भाई गर्म पानी ठंडा हो गया, इसकी एनर्जी खत्म हो गई, तो ये भी लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का वायलेशन हो गया। बट नहीं हुआ वायलेशन, कैसे, क्योंकि क्या होता है कि जब हम इसको एटमॉस्फेयर में रखते हैं तो इसमें इसकी जो हीट है वो एयर मॉलिक्यूल यहाँ पर जो होते हैं उनके साथ रिएक्ट होती है, और इसकी जो हीट है वो एयर के अंदर ट्रांसफर हो जाती है। तो उससे जो एयर मॉलिक्यूल होते हैं उनमें वाइब्रेशंस जो है वो बढ़ने लग जाती है। जैसे इसके आसपास जो हवा है, जो एयर के मॉलिक्यूल्स है, जैसे ही वो इसके कॉन्टेक्ट में आते हैं वो हीट होना शुरू हो जाते हैं। और आपको पता है जब कोई भी गैस हीट होती है तो वो कहाँ मूव करती है, ऊपर की तरफ। तो इसकी जो हीट एनर्जी है वो गैसेस के जो मॉलिक्यूल है उसकी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गई है, वो मूव करना शुरू कर दिया। उनकी काइनेटिक एनर्जी, उनमें वाइब्रेशंस और ज़्यादा बढ़ जाती है, उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है। तो एनर्जी यहाँ पर भी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट होती है, बट हम उसे देख नहीं सकते। तो हमें ऐसा लगता है जैसे यहाँ पर एनर्जी हमारी वेस्ट हो रही है, बट एनर्जी वेस्ट नहीं हो रही, एनर्जी यहाँ पर भी कंजर्व है। बट ये है कि यहाँ पर एक तरह के वेस्ट ही है, क्योंकि इस एनर्जी को वापस से हम यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी जो है वो काम करता है। एक और एग्जांपल देखिए इसका, जैसे ये हमारे पास एक पेंडुलम है, तो ये एक पेंडुलम है, और इस पेंडुलम को जब आप किसी हाइट के ऊपर लेके जाओगे, ठीक है, थोड़ा आपने इसको इधर लेके गए और फिर आपने इसको यहाँ लेके गए और इसको फिर आप छोड़ देते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर है, रेस्ट में है, 0 पे है। आपने क्या किया, आपने कुछ अपनी एनर्जी वेस्ट की, मस्कुलर एनर्जी वेस्ट की, और इसको आप यहाँ पर ले आए। तो अब क्या हुआ, आपकी जो मस्कुलर एनर्जी है वेस्ट नहीं हुई, ठीक है, क्योंकि एनर्जी कभी वेस्ट नहीं होती, डिस्ट्रॉय नहीं होती। तो वेस्ट नहीं हुई तो क्या हुआ, उस एनर्जी के साथ आपकी जो मस्कुलर एनर्जी थी वो कन्वर्ट हो गई इस बॉडी की पोटेंशियल एनर्जी में, और यहाँ पर इस बॉडी के पास जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कितनी हो गई, वो मैक्सिमम हो गई। और वो पोटेंशियल एनर्जी कहाँ से आई है, वो आपकी जो मस्कुलर एनर्जी थी वहां से आई है, ठीक है। और अब ये रुकी हुई है, तो काइनेटिक एनर्जी कितनी है, 0, ठीक है। अब जैसे ही आप इसको छोड़ोगे क्या होगा भाई, अब ये वापस इधर मूव करेगी, और इधर मूव करेगी। तो क्या होगा, जैसे ही आप इसको छोड़ोगे इसकी पोटेंशियल एनर्जी नीचे, देखो अभी ये इतनी हाइट के ऊपर है, ठीक है, और यहाँ पर हाइट कितनी है, 0 हाइट है। तो हाइट के कारण इसके पास पोटेंशियल एनर्जी है, यहाँ पर हाइट के कारण पोटेंशियल एनर्जी है, बट यहाँ पर हाइट नहीं है, तो यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, 0 है। तो जब ये यहाँ पर आ जाएगी पोटेंशियल एनर्जी हो गई 0, बट काइनेटिक एनर्जी धीरे धीरे बढ़ेगी, और यहाँ पर आके काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, वो मैक्सिमम हो जाएगी। तो मतलब क्या हुआ, आपकी पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर मैक्सिमम थी, और जैसे ही यहाँ आएगा पोटेंशियल एनर्जी कन्वर्ट हो जाएगी काइनेटिक एनर्जी में। और जब ये वापस उधर जाएगा तो क्या होगा, जब ये वापस इधर जाएगा तो फर्दर जो यहाँ पर इसकी काइनेटिक एनर्जी है वो कन्वर्ट होती चली जाएगी पोटेंशियल एनर्जी में, क्योंकि हाइट पर आ गया। तो यहाँ पर क्या हो गया, इसमें जो पोटेंशियल एनर्जी है वो हो गई मैक्सिमम, और जो काइनेटिक एनर्जी है वो हो गई 0 यहाँ पर, ठीक है। फिर से जब ये यहाँ जाएगा तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगी और पोटेंशियल एनर्जी 0, फिर वहाँ जाएगा पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम, काइनेटिक एनर्जी 0। तो इस तरीके से देखिए पोटेंशियल एनर्जी कन्वर्ट होती है काइनेटिक एनर्जी में, काइनेटिक एनर्जी कन्वर्ट होती है फिर से पोटेंशियल में, पोटेंशियल काइनेटिक में, एंड दिस प्रोसेस कंटिन्यू, ठीक है, ये रिपीट होता रहता है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये भी एक कंजर्वेशन को हमें शो करता है। और किसी भी पॉइंट पर अगर आप देखोगे तो टोटल पोटेंशियल और टोटल काइनेटिक हमेशा कांस्टेंट होगा, आपको सेम मिलेगा, ठीक है। अगर 50 जूल एनर्जी है तो 50 जूल ही रहेगी, चेंज नहीं होगी, ठीक है। सो दैट इज कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, एनर्जी हमेशा कंजर्व रहती है। सेकंड कंजर्वेशन लॉज देखिए, ये होता है लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम। तो इसको आप नेक्स्ट यूनिट में फिर से पढ़ने वाले हैं, देखिए ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। तो यहाँ पर क्या होता है, According to law of conservation of linear momentum, in the absence of external force, linear momentum of a system remains unchanged. तो इस नियम के अनुसार
अगर कोई फोर्स नहीं है, फोर्स के एब्सेंस में फोर्स नहीं लग रहा है, तो जो लीनियर मोमेंटम होता है किसी भी सिस्टम का वो अनचेंज नहीं होता, कांस्टेंट रहता है। ठीक है, चेंज नहीं होता, कांस्टेंट रहता है। तो जैसे इसका एक अच्छा एग्जांपल है, व्हेन ए गन इज फायर्ड बुलेट मूव फॉरवर्ड व्हाइल गन रिकॉइल्स। जब एक हम गन को फायर करते हैं तो बुलेट आगे की तरफ जाती है और गन पीछे की तरफ जाती है। तो देखिए लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम क्या होता है। लीनियर मोमेंटम आपने पढ़ा होगा, पी से इसको रिप्रेजेंट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है मास इनटू वेलोसिटी। ठीक है, तो ये हमारा लीनियर मोमेंटम होता है। ठीक है, अब ये जो लीनियर मोमेंटम होता है ये हमेशा कंजर्व रहता है। ठीक है, हमेशा कंजर्व रहता है, ये चेंज नहीं होता। कब कोई हमारा एक सिस्टम है, ठीक है, ये हमारा एक सिस्टम है और इस सिस्टम के अंदर क्या है, अगर नेट फोर्स, इस सिस्टम के ऊपर नेट फोर्स 0 लग रहा है, कोई फोर्स नहीं लग रहा है, ठीक है, इन द एब्सेंस ऑफ फोर्स, तो सिस्टम का जितना लीनियर मोमेंटम है उतना ही रहेगा। मतलब अगर इस सिस्टम की मास वेलोसिटी का आप प्रोडक्ट करोगे आपको सेम मिलेगी, वो कभी भी चेंज नहीं होगी। ठीक है, अब जैसे देखो कि भाई हमारे पास एक गन है और उस गन को हमने यहाँ पर फायर किया, तो जैसे ही हम यहाँ पर गन को फायर करेंगे तो आपको पता है जो बुलेट है वो आगे की तरफ मूव करती है और जो गन है वो पीछे की तरफ मूव करती है। तो क्या होगा यहाँ पर, अगर आप देखो बुलेट का मास, ठीक है, बुलेट का मास, जो बुलेट का मास है, ठीक है, mv, और बुलेट की वेलोसिटी वो क्या हो गई, मान लिया वेलोसिटी ऑफ बुलेट, b से मैंने इसको रिप्रेजेंट कर दिया, बुलेट का मास और बुलेट की वेलोसिटी। और यहाँ पर गन के केस में गन का मास और गन की वेलोसिटी vg। ठीक है, गन का मास mg, बुलेट का मास mb, b फॉर बुलेट, g फॉर गन। अच्छा, गन की वेलोसिटी vg, ठीक है, v फॉर वेलोसिटी, g फॉर गन, और बुलेट की वेलोसिटी vb। तो किसी भी इंस्टेंट आप देखोगे यहाँ पर कि जो mb है और vb है वो बराबर होगा mg इंटू vg के। मतलब क्या है, जो मोमेंटम यहाँ है आगे की तरफ है उतना ही मोमेंटम पीछे की तरफ होता है। ठीक है, तो नेट मोमेंटम कितना है, जितना आगे की तरफ हुआ है उतना ही मोमेंटम पीछे की तरफ हुआ है। तो नेट मोमेंटम कितना हो गया, नेट मोमेंटम कितना हो गया यहाँ पर 0। मतलब मोमेंटम में क्या हुआ है, कोई चेंज नहीं हुआ है, मोमेंटम कैसा है, कंजर्व है। तो इसी को हम कंजर्वेशन बोलते हैं। और जब आप वेक्टर्स पढ़ोगे तो आप इसको डिटेल में देखोगे। ठीक है, तो मोमेंटम जो है वो कंजर्व है यहाँ पर, ठीक है, चेंज नहीं हुआ है। ठीक है, तो ये यहाँ पर हमारा मोमेंटम कंजर्वेशन है और काफ़ी इसके एग्जांपल्स है, बट अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि उसके लिए आपको वेक्टर पढ़ना पड़ेगा डिटेल में। ठीक है, तो ये हमारा मोमेंटम कंजर्वेशन है कि मोमेंटम जो है कंजर्व रहता है। ठीक है, आप भाई जैसे आप दीवार को धक्का देते हो, ठीक है, वो नहीं, चलो आप किसी बोट में बैठे हो, ठीक है, तो अगर आप उस बोट से यहाँ पर जंप करते हो, ठीक है, ये कोई किनारा है और यहाँ पर इस किनारे पे अगर आप जंप करते हो यहाँ से, तो क्या होगा, आप यहाँ पर जंप करोगे और जैसे ही आप यहाँ जंप करोगे आपकी जो बोट है वो पीछे की तरफ मूव करेगी, आप आगे की तरफ मूव करोगे, बोट पीछे की तरफ मूव करेगी। तो यहाँ पर भी क्या होता है, बोट पीछे की तरफ मूव करेगी, आप आगे की तरफ मूव कर रहे हो, तो ये वाला मोमेंटम और ये वाला मोमेंटम दोनों कैसा होगा, बराबर होगा। ठीक है, यहाँ पर ये किसका मोमेंटम होगा, ये इस बोट का मोमेंटम होगा, तो mb और vb, बोट का मास mb, बोट की वेलोसिटी vb वेलोसिटी से पीछे मूव करेगी, जबकि आपका मास हो गया, ठीक है, मास ऑफ दिस मैन mm एंड वेलोसिटी ऑफ दिस मैन इज mv। तो यहाँ पर दोनों का अगर आप प्रोडक्ट करोगे mm इंटू vm, ठीक है, मोमेंटम ऑफ पर्सन इज इक्वल्स टू मोमेंटम ऑफ बोट mb इंटू vb। तो यहाँ पर भी जो आपका नेट मोमेंटम है वो कंजर्व होगा, चेंज नहीं होगा। वापस यहाँ पर आप करोगे कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा। ठीक है, तो नेट मोमेंटम कितना हुआ, नेट मोमेंटम में कोई चेंज नहीं हुआ, 0 चेंज हुआ, और मोमेंटम में कोई चेंज नहीं हुआ, मतलब मोमेंटम कैसा है, कॉन्स्टेंट है, जैसा था वैसा ही है। तो इसको बोलते हैं हम लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम। इसके बाद होता है लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। तो देखिए लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम क्या है। So according to the law of conservation of angular momentum, if net torque acting on a system is 0, angular momentum of the system remains unchanged। तो जैसे कि पीछे हमने बताया था कि अगर लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम में कि अगर नेट जो फोर्स है वो 0 है, कोई फोर्स नहीं लग रहा है, तो सिस्टम का जो लीनियर मोमेंटम है वो कंजर्व रहता है, कॉन्स्टेंट रहता है, चेंज नहीं होता। सिमिलरली अगर नेट टॉर्क 0 लगता है किसी सिस्टम पर, तो उसका एंगुलर मोमेंटम जो है वो चेंज नहीं होता। ठीक है, इसको देखिए थोड़ा सा समझते हैं।
तो सबसे पहले बात करें यहाँ पर कि जैसे पीछे हमने बात किया था कि अगर कोई सिस्टम है उसके ऊपर अगर हम जो नेट फोर्स है यहाँ पर, ठीक है, अगर नेट फोर्स यहाँ पर कितना लग रहा है, फोर्स 0 लग रहा है, तो जो मोमेंटम है वो क्या रहता है, वो कंजर्व रहता है, कांस्टेंट रहता है। ठीक है, अब यहाँ पर बात करें कि अगर कोई सिस्टम है उस पर जो नेट टॉर्क है, ठीक है, टॉर्क क्या होता है, टॉर्क को हम इस लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, टाउ बोलते हैं इसको, दिस इज टाउ, ठीक है, टाउ से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। और टॉर्क बेसिकली एक फोर्स होता है, ठीक है, एक फोर्स होता है, ठीक है, एक तरह का, फिलहाल अभी आप इसको फोर्स ही समझो। और कैसा फोर्स है, जब कोई बॉडी घूम रही है, ठीक है, कोई रोटेट कर रही है, किसी चीज को रोटेट कराने के लिए जो फोर्स लगाना पड़ता है उसको बोलते हैं हम टॉर्क। जैसे आप इस बॉडी के ऊपर इधर फोर्स लगाओगे तो ये घूमना शुरू कर देगी, ठीक है, इधर फोर्स लगाओगे तो ये आगे की तरफ मूव करेगी, ठीक है, तो वो फोर्स जो कि बॉडी को रोटेट करा दे उसको बोलते हैं हम टॉर्क। ठीक है, तो जैसे मैं फोर्स लगाता हूँ और ये बॉडी रोटेट करने लग जाती है, तो क्या है, इसके ऊपर टॉर्क एक्ट कर रहा है, फोर्स नहीं। ठीक है, तो ये टॉर्क है। तो अगर नेट टॉर्क किसी सिस्टम पे 0 रहता है, कोई टॉर्क नहीं लगता है, तो सिस्टम का जो एंगुलर मोमेंटम होता है वो कंसर्ट रहता है। अब एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, ठीक है, तो एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, एंगुलर मोमेंटम को हम रिप्रेजेंट करते हैं एल लेटर से, और जो एंगुलर मोमेंटम है उसका फॉर्मूला होता है I × ओमेगा, या मैं आपको उसका एक सिंपल फॉर्मूला बता देता हूँ, mr² × ओमेगा। ये फॉर्मूला आप याद रखो, ठीक है, इसको समझने के लिए। तो यहाँ पर L एंगुलर मोमेंटम होता है, जैसे लीनियर मोमेंटम था मास इनटू वेलोसिटी, ऐसे ही एंगुलर मोमेंटम, बट ये घूमती हुई बॉडी के केस में है, रोटेशनल के केस में है, वो लीनियर मोशन के केस में था पिछली बार। R जो है वो रेडियस हो गई, ठीक है, जैसे कोई ऑब्जेक्ट घूम रहा है तो उसकी रेडियस कितनी है, और ओमेगा होती है उसकी एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी कि उसकी कितनी स्पीड के साथ घूम रहा है, कितनी वेलोसिटी के साथ घूम रहा है। ठीक है, तो देखिए इसका एग्जांपल देखिए, एग्जांपल से आपको समझ में आएगा। सो एंगुलर वेलोसिटी ऑफ रिवोल्यूशन ऑफ ए प्लैनेट अराउंड सन इन इलिप्टिकल ऑर्बिट इंक्रीजेज व्हेन प्लैनेट कम क्लोजर टू द सन। जैसे ये हमारा सन है और ये हमारा प्लैनेट है, कोई भी प्लैनेट है वो एक सन के चारों तरफ इस तरीके से मान लो चक्कर लगा रहा है, ऐसे एक इलिप्टिकल ऑर्बिट में वो चक्कर लगा रहा है। ठीक है, तो इस इलिप्टिकल ऑर्बिट में चक्कर लगा है, तो क्या होगा, एक टाइम ऐसा होगा जब वो जब जो डिस्टेंस होगी, जो रेडियस होगी वो मिनिमम हो जाएगी, और एक टाइम ऐसा होगा जब जो रेडियस होगी उसकी उस प्लैनेट की सन से वो मैक्सिमम हो जाएगी। ठीक है, तो जो एल है मोमेंटम है वो हमेशा कंजर्ट रहेगा, एल कांस्टेंट रहेगा, एल क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, चेंज नहीं होगा। ठीक है, तो एल क्या है, यहाँ पर अगर आप देखो तो क्या होगा, यहाँ पर रेडियस है आर, तो एम r² ओमेगा। अब इसकी वेलोसिटी घूम उसी स्पीड से रहा है, ठीक है, वो चेंज नहीं हो रही है, तो ओमेगा यहाँ पर चेंज नहीं हो रहा है, बट क्या होता है, रेडियस चेंज हो रही है। यहाँ पर रेडियस r है, यहाँ पर मान लेते हैं जो रेडियस है वो r1 है, तो नेक्स्ट टाइम क्या होगा, यहाँ पर इसकी जो रेडियस है वो बढ़ गई है, तो रेडियस बढ़ जाती है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब जो एंगुलर वेलोसिटी है उसको कम होना पड़ेगा, एंगुलर वेलोसिटी को यहाँ पर कम होना पड़ेगा। ठीक है, और अगर सिमिलरली अगर यहाँ पर, तो मास तो कांस्टेंट रहेगा, मास r² ओमेगा, अगर ये कम हो जाती है रेडियस तो एंगुलर वेलोसिटी को बढ़ना पड़ेगा। ठीक है, दिस क्वांटिटी विल इंक्रीज बिकॉज दिस इज डिक्रीज, क्योंकि तभी दोनों का प्रोडक्ट बराबर होगा। ठीक है, यहाँ पर तभी दोनों का प्रोडक्ट L1 और L2 जो है दोनों बराबर होगा। ठीक है, क्योंकि अगर एक क्वांटिटी बढ़ेगी तो दूसरी को कम होना पड़ेगा। ठीक है, तभी ये जो टोटल है इसका जो प्रोडक्ट है वो बराबर होगा दोनों का, L1 और L2 का। तो इसलिए क्या होता है कि जब कोई भी प्लैनेट सन के नज़दीक होता है तो रेडियस कम होती है, रेडियस कम होती है तो उसकी स्पीड जो है वो बढ़ जाती है घूमने की। ठीक है, और जब दूर होता है तो रेडियस ज़्यादा होती है, रेडियस ज़्यादा होती है तो उसकी एंगुलर वेलोसिटी कम हो जाती है, उसकी जो घूमने की स्पीड है वो कम हो जाती है, वो धीमे धीमे वहाँ पर रोटेट करता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये क्या है, ये कंजर्वेशन लॉ को फॉलो करता है कि एक सिस्टम है, इस सिस्टम के ऊपर नेट टॉर्क यहाँ पर लग रहा है 0, और अगर नेट टॉर्क 0 लग रहा है तो एंगुलर मोमेंटम कैसा रहेगा, वो कंजर्ट रहेगा, चेंज नहीं होगा, जितना है उतना ही रहेगा। ठीक है, 100 है तो 100 ही रहेगा। अगर रेडियस बढ़ेगी तो एंगुलर वेलोसिटी कम हो जाएगी, अगर रेडियस कम होगी तो एंगुलर वेलोसिटी बढ़ जाएगी। ठीक है, और ये हमारा कंजर्वेशन लॉज है, ज़्यादा डिटेल में हम इसको नहीं बताएंगे क्योंकि इसके लिए आपको काफ़ी चीज़ें और भी पढ़नी पड़ेगी। ठीक है, तो अभी जितना समझ में आ गया उतना ठीक है, और नहीं आया तो आप इसको बेसिकली याद कर लेना। ठीक है, बाकी 5th यूनिट में आप इसको डिटेल में पढ़ोगे। ठीक है, बहुत ही अच्छा टॉपिक है।
इसके बाद हमारा फोर्थ यहाँ पर कंजर्वेशन लॉ आता है, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। तो लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज क्या होता है? अकॉर्डिंग टू कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, टोटल चार्ज ऑफ एन आइसोलेटेड सिस्टम रिमेन्स कांस्टेंट। कि एक आइसोलेटेड सिस्टम का जो टोटल चार्ज है वो कांस्टेंट रहता है। ओनली चार्ज कैन ट्रांसफर फ्रॉम वन बॉडी टू अनदर बॉडी। ठीक है, चार्ज को एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर किया जा सकता है। ठीक है, बट जो नेट चार्ज होता है वो एक आइसोलेटेड सिस्टम का कांस्टेंट रहता है, चेंज नहीं होता। ठीक है, तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, द चार्ज कैन नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी रिस्टोर्ड, ओनली चार्ज कैन ट्रांसफर फ्रॉम वन बॉडी टू अनदर बॉडी। ठीक है, जैसे आपको ठीक लगे वैसे आप याद कर सकते हो। तो देखिए क्या बोलता है कि जो चार्ज है, ठीक है, किसी भी सिस्टम पे जो चार्ज है वो चार्ज जो है वो आप उसको कम या ज़्यादा नहीं कर सकते। ठीक है, किसी भी सिस्टम का एक आइसोलेटेड सिस्टम, तो आइसोलेटेड का मतलब एक अकेला सिस्टम। ठीक है, जैसे ये एक आइसोलेटेड सिस्टम है और इस आइसोलेटेड सिस्टम के अंदर क्या है, इसके अंदर एक भाई ग्लास रोड है। ठीक है, और एक यहाँ पर सिल्क क्लॉथ है, तो इस ग्लास रोड को सिल्क क्लॉथ के साथ रब किया जाता है। ठीक है, तो क्या होता है कि भाई जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो ट्रांसफर हो जाते हैं इस ग्लास से सिल्क। ठीक है, तो क्या हुआ यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो है वो ट्रांसफर होते हैं, और इलेक्ट्रॉन जब जाता है तो इस बॉडी से इलेक्ट्रॉन जाएगा तो इसके ऊपर कैसे चार्ज आ जाएगा? पॉजिटिव। और इस बॉडी में इलेक्ट्रॉन आएगा तो इस पर कैसे चार्ज आ जाता है? नेगेटिव। तो नेट चार्ज कैसा है? नेट चार्ज कितना है? जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना ही नेगेटिव है, 0। अगर 2 इलेक्ट्रॉन जाएगा तो इस पे 2 पॉजिटिव, इस पे 2 नेगेटिव। 3 इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो इस पे 3 पॉजिटिव, इस पे 3 नेगेटिव। तो नेट चार्ज कितना हो गया? 0 हो गया। ठीक है, तो ऐसे हम कहते हैं कि जो हमारा कंजर्वेशन ऑफ लॉ है कि जो चार्ज है वो हमेशा कंजर्व रहता है, कभी भी चेंज नहीं होता। ठीक है, जैसे ये आपने देखा होगा कि आप किसी पेन को या किसी भी चीज़ को अपने बालों से रब करते हो तो वो जो स्मॉल पीसेस होते हैं, ठीक है, कागज़ के या डस्ट के जो टुकड़े हल्के हल्के पीसेस होते हैं, तो ये क्या करता है, उनको अट्रैक्ट करना शुरू कर देता है। तो इसमें क्या होता है, इसमें भी जो बॉडी है चार्ज होती है, तो इलेक्ट्रॉन जो है वो ट्रांसफर हो जाते हैं आपके बालों से इस पेन के अंदर, और क्या होता है, ये दूसरी चीज़ों को अट्रैक्ट करना शुरू कर देता है। तो क्या हुआ, नेट चार्ज कहाँ हुआ है? नेट चार्ज यहाँ पर भी कंजर्व्ड है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो आपके बालों से निकल के इसमें गए हैं, बट जो टोटल इलेक्ट्रॉन है यूनिवर्स के वो तो कंजर्व्ड है, जितने हैं उतने ही है, वो चेंज नहीं हुए हैं। ठीक है, तो नेट चार्ज हमेशा कंजर्व्ड रहता है, कभी भी चेंज नहीं होता। सिर्फ क्या होता है, चार्ज एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर किया जा सकता है। ठीक है, और चार्ज में क्या ट्रांसफर होता है? इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं। इलेक्ट्रॉन एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर हो जाते हैं। जहां से इलेक्ट्रॉन जाते हैं उस बॉडी के ऊपर कैसा चार्ज आ जाता है? पॉजिटिव। और जिस बॉडी पे इलेक्ट्रॉन जाते हैं उस बॉडी पे नेगेटिव चार्ज आ जाता है। और टोटल चार्ज कितना रहेगा? वो हमेशा 0 ही रहेगा, कॉन्स्टेंट रहेगा। ठीक है, इनफैक्ट जो हमारा यूनिवर्स है, यूनिवर्स का नेट चार्ज 0 है। ठीक है, नेट चार्ज 0 है, इसका मतलब यूनिवर्स में जितने इलेक्ट्रॉन्स है उतने ही प्रोटॉन्स है। हम क्या कर सकते हैं, हम सिर्फ इलेक्ट्रॉन को एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर कर सकते हैं। ठीक है, बट चार्ज को हम क्रिएट या डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते। सो दैट इज लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। थैंक यू।